गुड मॉर्निंग, आई एम डॉक्टर लक्ष्मी राजन। मेरा आज का वीडियो में आप लोगों को स्वागत है। आज एक कॉमन सवाल के बारे में हम लोग बात करते हैं, बेबी का हार्ट बीट। ये कब आना चाहिए, ये कितना तक रहना चाहिए। बेबी का हार्ट बीट से ये तो नहीं पता कर सकते हैं कि बेबी बॉय है कि बेबी गर्ल है। इस सब बारे में आज हम लोग बात करते हैं। जब भी आपका जो प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव जाता है, पीरियड्स मिस होने के 3-4 दिन बाद आप टेस्ट करते हैं, चाहे यूरिन हो चाहे ब्लड से भी हो, ये पता कर सकते हैं कि आपका प्रेगनेंसी पॉजिटिव है कि नहीं है। जब आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव जब आ जाते हैं, तब तक तो आपका 4 वीक्स प्रेगनेंसी हो चुकी है। तो आपका जो प्रेगनेंसी जो पॉजिटिव आने का 2 हफ्ते बाद यानी 6 वीक में एक TVS ट्रांसवाजेनल स्कैन से आपको ये पता कर सकते हैं आपकी बेबी का धड़कन आया है कि नहीं। अगर आप ट्रांस एब्डोमिनल स्कैन कर रहे हैं तो आपको 7 वीक्स में ये पता चलेगा आपका बेबी का हार्ट बीट आया है कि नहीं। तो अगर किसी को भी 7 वीक्स में नहीं आया तो आपके डॉक्टर ने बोलेंगे 2-3 हफ्ते बाद फिर से रिपीट करिए। तो ये प्रॉब्लम जिन पेशेंट में आता है जिसका पीरियड्स का साइकिल जो गड़बड़ होता है, किसी को 28 दिन का साइकिल होता है, किसी को 30, किसी को 42। इन पेशेंट में ओवुलेशन जो है लेट हुआ होगा, इस कारण से उनका बच्चे का जो धड़कन है वो लेट दिखाई देती है। तो अब समझ लीजिए 8 वीक्स तक अगर मेरे बेबी का धड़कन नहीं आया तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है। समझ लीजिए 8 वीक्स तक अगर प्रेगनेंसी में आपको पॉजिटिव है, 8 वीक्स तक धड़कन नहीं आया हो, तो समझ लीजिए आपका बेबी जो है हेल्थी प्रेगनेंसी नहीं था। हो सकता है आपको अबॉर्शन हो चुके होंगे, तब हो सकता है आपको DNC करना पड़ेगा, नहीं तो मेडिसिन लेना पड़ सकता है। तो इसका जो है किस पेशेंट में लेट दिखाई देता है। देखो कभी कभी जो होता है प्रेगनेंसी में एटोपिक प्रेगनेंसी, जो ट्यूबल प्रेगनेंसी है, उनमें बेबी का हार्ट का जो हार्ट बीट है वो दिखाई नहीं देता है। और कभी कभी कोई पेशेंट का रिट्रोवेटेड यूट्रस होता है, उन लोगों में भी लेट दिखाई देता है। रिट्रोवेटेड पेशेंट का भी बहुत 8 वीक्स तक ही दिखाई देता है। अब हम लोग ये बात करते हैं बच्चे का हार्ट बीट कितना होना चाहिए। तो देखो एयरली प्रेगनेंसी में जैसे 6 वीक 7 वीक में जो हार्ट बीट आते हैं वो तो 80 to 110, 80 से 110 तक ही दिखाई देता है। अगर आपके प्रेगनेंसी 30 वीक्स के ऊपर होगी तो 110 to 160 तक दिखाई देते हैं। ये तो फिक्स नहीं है, कभी कभी ये ऊपर नीचे हो जाता है। हाँ, 110 का नीचे नहीं होना चाहिए, 160 का ऊपर भी नहीं होना चाहिए। तो अब बात करते हैं बेबी का हार्ट बीट से आपको पता चल जाता है कि बेबी बॉय है कि बेबी गर्ल है। ऐसे कुछ नहीं होता है, ये गलत है। कोई चीज़ से ये नहीं पता कर सकते हैं कि आपका बेबी बॉय है कि बेबी गर्ल है। अब प्रेगनेंसी में जो हेल्थी प्रेगनेंसी के लिए जो बच्चे का हार्ट बीट ये सब होने के लिए आप लोगों को क्या क्या करना चाहिए। मेनली हेल्थी फूड खाइए, प्रेगनेंसी में स्ट्रेस बिल्कुल मत लीजिएगा और कुछ योगा वगैरह कर लीजिएगा। ज़रूर आपको प्रेगनेंसी पॉजिटिव होने के बाद 2 हफ्ता नहीं तो 8 वीक्स तक आपका बेबी का हार्ट बीट आया है कि नहीं ज़रूर देखना चाहिए। बहुत लेडीज़ का अरे अभी कैसे पता चल जाएगा, 3 मंथ बाद ही पता चल जाएगा ना। नहीं, आपको 8 वीक्स तक जरूर देखना चाहिए आपका बेबी का धड़कन आया है कि नहीं। मेरा आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया है कि नहीं। अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर इस टॉपिक के बारे में आपको कोई भी डाउट पूछना हो तो मेरा कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। एक अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।